हेलो गाइस, हाउ आर यू। आज मैं आप लोगों को अपने पर्स से मिलने वाले जानवर स्पीकिंग। ये मेरे पर्स है। मेरे पास 9 पर्स थे, पर मेरे भाई ने 4 उड़ा दिए, तो मेरे पास सब 5 थे और 1 डेड हो गया, तो इसकी वजह से मेरे पास 4 रह गए हैं। ये है वो 4। वो देखिए बैठे हुए। 1 ग्रीन, 2 ग्रीन है और 1 ग्रीनिश है एंड 1 येलोइश है। और ये जो इनका केज है, ये आप देख लें, खुद देख लें, ये फोल्डेबल केज है। ये आपको मिल जाएगा 2 या 3,000 में आपको मिल जाएगा ये वाला केज। और ये देखिए इनका फूड भी जो इनके पास होते हैं जो फूड डालने वाले, ये भी VIP हैं। आपको ये वाला आपको ये दोनों सेट आपको मिल जाएंगे पूरे 1,000 में आपको ये मिल जाएंगे। और जो आप ये देख रहे हैं, ये जो बॉक्सेस हैं इनके घर के लिए, आई थिंक सो ये 500 के हैं, नहीं 400 के हैं ये। और मेरे पास एक अपना ओल्ड भी था, वो अब पहले बचा था, अब वो बड़ा हो गया था। जब मेरे भाई ने खोला वो तो उड़ गया। उसका देखिए ये उसका घर था, ये देखिए ये उसका घर था। और हमारे पास इसके साथ हमारे पास ये भी मिलता है हमारे साथ। हमारे पास इसके साथ ये भी मिलता है फ्री में। जब हम लेने गए वहाँ पे तो इतनी सारी वहाँ पे पैर्स थे, हम चूज़ नहीं कर पा रहे थे, तो फिर मैंने ये वाले चूज़ किए थे। वो देखिए वो भी बैठे हुए। ये जो इनकी घर है ये वाले, जब ये बेबीज देते हैं तब इनके पीछे जो होता है वो जो खुलता है, वो हम खोल के हम फिर इसको बाहर निकाल के उनके बेबीज को हम देख भी सकते हैं, उनको फीड भी कर सकते हैं। ये जो मैंने लिया है ये उड़ सकते हैं। जो मेरे मामू लेके आए थे वो नहीं उड़ सकते थे, वो भी बेबीज थे। मैंने अपने पापा को वो कुछ नहीं उनको छोड़े, पर ये वाले जो हैं ये उड़ सकते हैं। वो देखिए इनकी इतनी बड़ी जो टेल है, उनसे ही पता चलता है ये फ्लाई कर सकते हैं। जिनके पास ब्लू हो उनका मतलब होता है वो फीमेल है, और जिनके पास वो जो वाइट होती है उनका मतलब होता है वो फीमेल है। और ये देखिए उनकी ये जो स्टिक इनकी लगी हुई है, ये आपको मिल जाएगी तकरीबन 100 में, ये पूरी स्टिक। तो एंड करते हैं यहाँ पे अपनी वीडियो। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।